صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد قدر حسنه وجماله جاهه وجلاله جوده ونماله بيده وكماله وعلى وجهه حاله جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ آج کا ہمارا ٹاپک ہے کہ قرآن کریم کی روشنی میں قرآن کریم کی تعلیمات کی روشنی میں ایک مثالی مسلمان کیسا ہوتا ہے، ایک آئیڈیل مسلم کیسا ہونا چاہیے۔ قرآن کریم کی روشنی میں آئیڈیل انسان، ایک مثالی انسان قرآن کریم کی نظر میں کیسا ہوتا ہے، اور آپ جب یہ سمجھ لیتے کہ آئیڈیل انسان قرآن کی نظر میں ایسا ہے یا قرآن کا مطلوبہ انسان ایسا ہوتا ہے، جب اس کو سامنے رکھتے تو یقیناً آپ کو اس آئیڈیل انسان کی شکل میں ایک آئیڈیل مسلمان نظر آتا۔ اس بات کو آپ سمجھیں، ایک آئیڈیل انسان آدمی اسی وقت ہو سکتا ہے جب قرآن کریم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق وہ ایک آئیڈیل انسان بن جائے، ایک آئیڈیل مسلمان ہوتا ہے۔ تو یہ دونوں باتیں میں اکثر ہی بات کہا کرتا ہوں تقریروں کے اندر، اور آگے بھی بات پڑھائیں گے ہم آئیڈیل مسلم کے تعلق سے کہ دیکھیے کتنا ربط ہے آپس میں ایک آئیڈیل مسلمان اور ایک آئیڈیل انسان کے درمیان۔ ایک غیر مسلم ہے جو کہیں راستے میں جا رہا ہے، وہ کسی مذہب کو ماننے والا ہو، اور وہاں پہ اس کو گندگی نظر آتی ہے، کوئی تکلیف دہ چیز نظر آتی ہے، کوئی پتھر نظر آتا ہے، تو اس کی انسانیت کا تقاضا ہے، اس کی فطرت کا تقاضا ہے جب وہ یہ محسوس کرے کہ میں یہاں سے جا رہا ہوں اور یہ گندی چیز پڑی ہوئی ہے، میرے پیچھے کوئی اور انسان آنے والا ہوگا، ممکن ہے کہ اس کا پیر جو گندا ہو جائے یا اس پتھر سے اس کو ٹھوکر لگ جائے، اور یہ سوچتے ہوئے اس تکلیف دہ چیز کو راستے سے ہٹا دے۔ اس نے راستے سے تکلیف دہ چیز کو جو ہٹایا تو اپنے مذہب کی بنیاد پہ نہیں ہٹایا بلکہ اپنے انسانیت کی بنیاد پہ ہٹایا، اور اسی راستے سے اگر کوئی مسلمان جاتا ہے، کوئی قرآن کی تعلیمات پر عمل کرنے والا گزرتا ہے اور راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دیتا ہے، تو یقین جانیے کہ یہ راستے سے مسلمان کا تکلیف دہ چیز کو ہٹانا اس کی انسانیت کی بنیاد پر بھی ہے اور اس کے اسلام کی بنیاد پر، چونکہ اس کے مذہب نے اور اس کے رسول نے اس کی حکم فرمایا کہ اے انسان اس وقت تک تمہارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا۔ فرمایا کہ ایمان کے 60 یا 70 شعبے ہیں، بات ایمان کی ہو رہی انسانیت کی نہیں ہو رہی، کہ ایمان کے 60 یا 70 شعبے ہیں، اس میں سب سے اعلیٰ مرتبہ کلمہ طیبہ ہے، اور ایمان کا سب سے آخری حصہ یہ ہے کہ آدمی راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دے۔ تو ایک آئیڈیل مسلمان جب ہوگا تو وہی کائنات کے لیے آئیڈیل انسان کہلائے گا۔ اس بات کو آگے بڑھائیں، آپ نے دیکھا کہ یہ پوری کائنات کسی نہ کسی حیثیت سے انسان کی خدمت کر رہی ہے، اور چاہے جو بھی چیزیں آپ کائنات کی، اس یونیورس کی، جس چیز کو بھی دیکھیں، وہ کسی نہ کسی حیثیت سے، وہ چاہے پہاڑ ہو، وہ چاہے سورج ہو، وہ چاہے چاند ہو، ہوا ہو، سمندر ہو، وہ چاہے جانور ہو، وہ چاہے پرندے ہو، کوئی بھی چیز ہو، کسی نہ کسی حیثیت سے وہ انسان کی خدمت کر رہی ہے۔ جانور ہیں، وہ آپ کو دودھ بھی دیتے ہیں، وہ آپ کو آپ ان کا گوشت بھی استعمال کرتے ہیں، آپ ان کو سواری کے طور پر استعمال بھی کرتے ہیں، پرندوں کو آپ کھاتے ہیں، ہوا سے آپ سانس لیتے ہیں، روشنی سے آپ استفادہ کرتے ہیں، سورج آپ کی خدمت میں ہے، چاند آپ کی خدمت میں ہے۔ مقصد یہ ہے کہ اس پوری کائنات کی ہر چیز انسان کی خدمت کے لیے، اور بڑے مزے کی بات ہے، یہ تو کائنات کی ان چیزوں کی بات ہوئی، ایون فرشتے بھی جو ہیں، اللہ کے بہت سارے فرشتے، وہ کسی نہ کسی حیثیت سے انسانوں کا کام کر رہے ہیں۔ کرام القاتلین ہیں کہ یہ بیٹھے ہوئے آپ کے کندھوں کے اوپر آپ کے اچھے اوپر اعمال لکھ رہے ہیں،
कुछ फरिश्ते इसलिए कि उम्र उठा के सवाल करते हैं आपसे, कुछ फरिश्ते ऐसे हैं कि उम्मत मोहम्मदिया के लिए दुआ इस्तिगफार कर रहे हैं वगैरह वगैरह। तो इस पूरी कायनात में हर चीज अपनी अपनी जगह इंसान की खिदमत कर रही है, इंसान का काम कर रही है, यानी इंसान इस पूरी कायनात का मकसद है। जब ये बात समझ में आई कि इस कायनात की हर चीज इंसान की खिदमत कर रही है, अब हमें ये देखना है कि आखिर एक आइडियल इंसान क्या है। एक वो इंसान की जब पूरी कायनात उसकी खिदमत में हो तो एक वो मिसाली इंसान, वो इंसान जो इस कायनात के लिए मिसाल हो, वो कैसा है और उसको क्या करना चाहिए। तो आपको जवाब मिलेगा कि इस पूरी कायनात का मकसद तो इंसान है, और आइडियल इंसान वो है जिसका मकसद उसका पैदा करने वाला उसका रब है। यानी पूरी कायनात इसका मकसद आप, पर आपके पैदा करने का मकसद ये है, और आप अपने मकसद में पर अमल करकर एक आइडियल इंसान उस वक्त बन जाएंगे जब इस कायनात की तरफ से मुंह मोड़कर इस कायनात को बनाने वाले और अपने पैदा करने वाले की तरफ तवज्जो करेंगे, तो इंसान अपने पैदा करने के मकसद पर पूरा उतरेगा और उसी वक्त वो एक आइडियल इंसान कहलाने में मुस्तैद हो जाएगा। और जब इंसान अपने रब की तरफ मुतवज्जे होगा और अपने मकसद तखलीक यानी जिसकी वजह से वो बनाया गया है जब उसकी तरफ होगा, तो यकीन जानिए वो एक आइडियल इंसान भी होगा और वही शख्स एक आइडियल मुसलमान भी होगा। इस तमीज गुफ्तगू के बाद एक बात और समझ लीजिए, और ये नुकता समझना बहुत जरूरी है। इस नुकते को गलत या सही समझने की बुनियाद पर आज उम्मत मुस्लिमा में अजीब गरीब की तरह की अफरा तफरी फैली हुई है। हम बात करते थे कुरान की रोशनी में आइडियल मुस्लिम, जब भी बात होती तो आप देखते होंगे कि आज बहुत सी जमातें हैं, बहुत सी तहरीके हैं, बहुत से मिशन काज हैं जो अपने अपने अंदाज में अपने अपने तरीके से कुरान की तालीमात को आम करने की बात करते हैं, और कुरान की तालीमात की रोशनी में वो ये चाहते हैं कि इंसान इस तरह आइडियल मुसलमान बने। लेकिन गलती की जगह हो जाती है, और वो गलती इतनी बुनियादी है उसको समझना और याद रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि उसी में गलत और सही होने की बुनियाद पर ये पूरा मामला खराब हो जाता है। होता क्या है कि जब भी हम आइडियल मुसलमान की बात करते हैं तो हम कुरान की आयत लेके आ जाते हैं, कुरान की रोशनी में आइडियल मुसलमान ये है, लेकिन बास जमातों से बास तहरीकों से एक गलती ये हुई कि वो कुरान की रोशनी में आइडियल मुसलमान बनाने की कोशिश कर रहे हैं, और उनकी ये कोशिश इस तौर पर हो रही है कि वो इंसान का रिश्ता कुरान से मजबूत करना चाहते हैं, और कुरान से मजबूत करने की वजह से साहिब कुरान से इंसान का रिश्ता कमजोर करते चले जा रहे हैं। और यकीन रानी इस आसमान के नीचे और जमीन के ऊपर जब तक किसी इंसान का रिश्ता बराहरा साहिब कुरान से मजबूत नहीं होता, साहिब कुरान से पुख्ता नहीं होता, उस वक्त इंसान का रिश्ता कुरान से मजबूत नहीं हो सकता। आज बात जमाते और बात तरीके जो कुरान से रिश्ते की मजबूती की बात करती हैं और कुरान की रोशनी में आपको आइडियल मुस्लिम बनाने की बात करती हैं, उनसे हमारा यही इख्तलाफ है कि कुरान की पैरवी का दावा, कुरान की इतबा का दावा, कुरान की इताअत का दावा और कुरान के अहकाम पर अमल करने का दावा उस वक्त तक सच्चा साबित हो ही नहीं सकता जब तक आदमी साहिब कुरान की इताअत और इतबा पर पैरवी ना करे। ये बुनियादी बात है कि जब भी हम आइडियल मुस्लिम की बात करेंगे और कुरान की रोशनी में आइडियल मुस्लिम की बात करेंगे, तो सबसे पहले हमें उस इस कायनात के उस आइडियल इंसान को देखना होगा, इस कायनात के न सिर्फ आइडियल इंसान बल्कि आइडियल नबी और आइडियल रसूल की तालीमात को देखना होगा, उनकी जिंदगी को देखना होगा। और जब उसको देखा जाएगा तो उस्वे रसूल उस्वे हसना सीरत मुबारक जब इसको देखा जाएगा और इससे रोशनी हासिल की जाएगी, तो कुरान की बताई हुई तालीमात की रोशनी में इंसान एक आइडियल मुसलमान बनने के करीब पहुंच जाएगा। बगैर इत्तेबाए रसूल के, बगैर सीरत रसूल को अपनी जिंदगी में ढाले हुए, बगैर पैरवी नक्शे मुस्तफा के एक आइडियल मुसलमान बनने का दावा, जब कुरान की तालीमात पर अमल करने का दावा, ये महज झूठ और फरेब हो सकता है, हकीकत से इसका कोई ताल्लुक नहीं हो सकता। तो ये बुनियादी नुकता मैंने इसलिए कहा क्या कि दुनिया में अफरा तफरी फैली हुई उम्मत मुस्लिमा के अंदर किसी नुकते के ऊपर,
कि बाद जमातों का भी मेरे पास कुछ लोग आए, उनसे गुफ्तगू हुई, उन्होंने ये कहा कि साहब आज उम्मत का रिश्ता जो है वो कुरान से बड़ा कमजोर हो गया है और कोशिश तो होनी चाहिए कि उम्मत का रिश्ता कुरान से मजबूत किया जाए। मैंने कहा बात तो ठीक है, मैं आपकी इस बात से इत्तेफाक करता हूँ कि वाकई इस उम्मत का रिश्ता कुरान से कमजोर हुआ है, हम कुरान से बहुत दूर हो गए हैं, कुरान की तालीमात से दूर हो गए हैं, इस यहाँ तक तो मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ। लेकिन मेरा आपसे इख्तलाफ इस नुक्ते पे जाकर हो जाता है, मैं ये समझता हूँ कि जिस दिन इंसान का रिश्ता साहिबे कुरान से कमजोर हुआ, जिस दिन से ये तहरीक शुरू हुई कि इंसान को साहिबे कुरान से दूर कर दिया जाए, इंसान के रिश्ते को साहिबे कुरान से कमजोर कर दिया जाए, वो पहला दिन था कि जब इस इंसान का रिश्ता कुरान से कमजोर हो गया। जब तक साहिबे कुरान से रिश्ता कमजोर नहीं होगा, वो चाहे रिश्ता गुलामी हो, वो रिश्ता रिश्ता अकीदत हो, वो रिश्ता मोहब्बत हो, वो रिश्ता इताअत हो, वो रिश्ता इत्तेबा हो, वो कोई सा भी रिश्ता हो, जब तक ये रिश्ते साहिबे कुरान से मजबूत नहीं होंगे, कुरान से रिश्ता मजबूत करने की बात करना महज फरेब और धोखा हो सकती है, हकीकत से उसका कोई ताल्लुक नहीं होता। इस बात को ये बहुत बुनियादी बात थी मेरे समझा कि आप तक पहुंचाऊं। इसको समझने की बात देखिए, मुसलमान की शान क्या होती है, मैं चाहता हूँ एक दो बात तक सुनाऊँ आपको ताकि हम आज कन्वे करें अपने आइडियल मुस्लिम कैसा होना चाहिए था, कुरान की रोशनी में आपने देखा कि कुरान की आयत की रोशनी में कि आइडियल मुस्लिम कैसा होता है, और उसके बाद हम खुद अपने आप को नोट करें कि हम आज आइडियल मुस्लिम तो क्या मुस्लिम कहना कितने दूर हो गए। आज से 700-800 साल पहले जब स्पेन में मुसलमानों की हुकूमत थी और वहां पर आइडियल मुस्लिम मौजूद थे और वो मुसलमान के जिनका रिश्ता साहिबे कुरान से भी और कुरान से भी निहायत मजबूत मुस्तहकम था और कुरान के रूह की रोशनी में, कुरान की तालीमात की रोशनी में, उस वक्त वो दुनिया के अंदर उलूम में, टेक्नोलॉजी में, साइंस में, तहजीब में, तमद्दुन में, बरस के हर मैदान में इस दुनिया के की रियासत और सदारत और सरपरस्ती उनके हाथ में थी। उस जमाने में स्पेन में एक गैर मुस्लिम मजहबी रहनुमा एक पादरी थे, वो कहीं जा रहे थे। देखिए कैसे होता है मुस्लिम, उसकी खूबियां क्या होती हैं, और उनके साथ कुछ मारने वाले थे। उनके रास्ते से गुजरे तो एक गली में पत्थर पड़ा हुआ था, अनदेखी अनजाने में उन पादरी का पैर उस पत्थर से टकराया और वो गिर गए, चोट आई होगी, उनके जो मारने वाले उन्होंने उठाया उनको। जब वो उठने लगे, इनकी बात मैं उसी दिन मैंने बात की कि ये बात इबरत की भी है और गौर फिक्र की भी है और फख्र मसरत की भी है, दोनों पहलू इसके अंदर है, फख्र मसरत की भी है और इबरत की भी है। इस बात पर फख्र मसरत कि ये वही कौम है कि जिसने कुरान की तालीमात पर अमल करके अपने दुश्मनों की दिल में अपनी कैसी जगह बना दी थी, और इबरत किस पर कि आप उस तालीमात को छोड़कर हम कहां से कहां पहुंच गए। पादरी ने जब वो ठोकर लगी पत्थर से गिरे, उठते वक्त उनकी जबान पर जो अल्फाज थे उसको तारीख ने महफूज किया। पादरी ने यह कहा कि इस रास्ते में पत्थर पड़ा हुआ है, ऐसा लगता है कि आज सुबह से लेकर अब तक इस रास्ते से कोई मुसलमान नहीं गुजरा, अगर कोई मुसलमान गुजरा होता तो आज रास्ते में पत्थर नहीं होता। यानी जिस इलाके में तहजीब हुआ करती थी, जिस इलाके में तमद्दुन हुआ करता था, जिस इलाके में इंसानियत हुआ करती थी, जिस इलाके में शराफत हुआ करती थी, जिस इलाके में इल्म और हिम्मत हुआ करती थी, वो इस बात की अलामत हुआ करता था कि ये मुसलमानों का इलाका है। यहाँ कुछ मुसलमान रहते हैं, यहाँ कुछ वो लोग रहते हैं जो इस कायनात के सबसे आइडियल इंसान के मानने वाले हैं, इस बात की अलामत हुआ करती थी। और मेरे का इबरत इसलिए, इबरत इस बात पर क्या अफसोस तारीख यहाँ उस मोड पर आए हुए हैं कि आप यहाँ से लेके यूपी तक चले जाइए, बरेली तक चले जहाँ से आया हूँ, और आप रास्ते में देखते चले जाए जो इलाके सबसे ज्यादा जहालत में होंगे, सबसे ज्यादा तारीकी में होंगे, सबसे ज्यादा जुल्मत के अंदर होंगे, गंदे होंगे, गैर मुतमद्दिन होंगे, गैर मुहज्जब होंगे, आप समझ लीजिएगा कि यहाँ मुसलमान आबाद है। इज्जत की बात, यानी कभी इंसानी अखलाक से आरास्ता और पैरास्ता होना आपकी शनाख्त हुआ करता था, आपकी अलामत हुआ करती थी।
आपकी पहचान थी और आज उसका बिल्कुल उल्टा हो गया है कि आप गैर मौसम होना, गैर मुतमद्दिन होना, गद्दा रहना, इल्म हिकमत से बिल्कुल आरे होना, इल्म हिकमत से बहुत दूर होना, यह आपका सर्वे बन चुका है, आपकी अलामत बन चुकी है। तो ये थे आइडियल मुसलमान कि उन्होंने अपने किरदार अमल से न सिर्फ अपने लोगों के दिलों में बल्कि अपने दुश्मनों और अपने गैर अफवाम के दिल में भी अपनी अजमत और अपनी रिफत और अपने मकाम की बुलंदी का ऐसा सिरका बिठा दिया था कि जहां कोई अच्छी चीज हुआ करती थी वहां मुसलमान का हाथ बना जाया करता था और जहां कोई शर हुआ करता था, जहां कोई बुराई हुआ करती थी, आदमी समझ लेता था कि यहां कोई मुसलमान नहीं होता। ये बात हमारे लिए इबरत की भी है और नसीहत की भी है और फर्ज की भी है। और यकीन जानिए कि कौमें सिर्फ अपने असलाफ के कारनामों पर फख्र करके जिंदा नहीं रह सकती, सिर्फ अपने असलाफ के कारनामों पर फख्र करके तारीख में उनको सुनहरे रूप में लेकर तकरीरों बयान करकर ये कौमें जिंदा नहीं रह सकती जब तक वो कौमें अपने असलाफ के कारनामों से खुद कोई सबक हासिल न करें, इबरत हासिल न करें। आपने देखा कि खुद कुरान करीम के अंदर जो साबिका अफवाम का तस्कर आया हुआ है, अंबिया के जिक्र भी है, अल्लाह के नेक बंदों के जिक्र भी है और उसके साथ साथ अल्लाह के दुश्मनों के जिक्र भी है। फिरौन के बारे में पूरा वाकया, नमरूद के वाकया, वो कमे जो अल्लाह के बुलाते हैं उनके वाकया। मकसद ये है कि पुरानी अफवाम की तारीख को पढ़ो, उसमें अच्छे लोग भी देखो, उसमें बुरे लोग भी देखो और उनकी उनकी जिंदगी को देखकर, उनके कारनामों को देखकर और उनके अंजाम को देखकर आदमी नसीहत और मौजूद हासिल करे। तो ये सारी चीजें इसलिए हुआ करती है कि हम सिर्फ अपने असलाफ के कामों को फख्र न करें बल्कि उनसे इबरत हासिल करें और सबक हासिल करें और कोशिश ये करें कि आप एक बार फिर कुरान की तालीमात पर अमल करके और साहिब कुरान के नक्शे कदम की पैरवी करके एक मरतबा फिर हम अखलाक को किरदार की और इल्म व हिकमत की उस बुलंदी पर पहुंच जाएं कि आज भी अगर कहीं इल्म व हिकमत नजर आए तो ये समझ लिया जाए कि यहाँ मुसलमान रहते होंगे। आज भी अगर कहीं तहजीब व तवज्जो नजर आए तो ये समझ लिया जाए कि यहाँ कुरान और साहिब कुरान के मानने वाले रहते हैं। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला हमें तौफीक अता फरमाए कि हम कुरान पर अमल करके एक मरतबा फिर अपनी तारीख को जिंदा करें। बाप को जब आगे बढ़ाया तो देखिए कि मुसलमान ईमान के सिलसिले में, अमल के सिलसिले में, अकीदे के सिलसिले में, ताल्लुक और रिश्ते और रब्ते के सिलसिले में कैसा होता है। मैं चाहता हूँ कि दो तीन मिसालें आपके सामने हूँ, एक ईमान और अमल के बाद, ईमान के बारे में, अकीदे के बारे में, एक अमल के सिलसिले में और एक ताल्लुक के सिलसिले में जो दूसरे इंसान से एक इंसान का होता है। ये तीन मिसालें दूंगा फिर अपनी बात खत्म करूंगा। हुजूर ने इरशाद फरमाया हदीस पाक के अंदर कि ईमान की उम्मीद और खौफ इसके दरमियान की कैफियत का नाम है। क्या फरमाया कि ईमान उम्मीद और खौफ इन दोनों के दरमियान की कैफियत का नाम है। और आइडियल मुस्लिम वो है या आइडियल मोमिन वो है कि जिसके दिल के अंदर उम्मीद भी हो और खौफ भी हो, न सिर्फ ये कि वो अल्लाह की नेमतें, अल्लाह की रहमतें, अल्लाह की अताओं की उम्मीद में बैठा रहे और अल्लाह के अज़ाब से डरता ना हो, उसके दिल के अंदर अल्लाह के अज़ाब का खौफ ना हो, वो आइडियल मुस्लिम नहीं है। और इसी तरह वो शख्स जो हर वक्त अल्लाह के अज़ाब से डरता रहे, अल्लाह के इंतकाम से खौफ करता रहे, अल्लाह के गज़ब से डरता रहे और अल्लाह की रहमतों की उम्मीद ना हो, वो भी आइडियल मुस्लिम नहीं है। आइडियल मोमिन वो है, आइडियल मुस्लिम वो है कि जो ईमान और खौफ दोनों के दरमियान दरमियानी कैफियत का नाम है। इस कायनात का के एक बहुत बड़े आइडियल मुसलमान, और आइडियल सिर्फ हमारे लिए नहीं बल्कि आने वाले जमानों और नस्लों और सदियों तक के लिए उमर फारूक जैसा आदिल और इंसाफ परवर हाकिम न दुनिया पैदा कर सकी और ना पैदा कर सकी, ऐसा आइडियल हुआ, ऐसा आइडियल इंसान, ऐसा आइडियल मुसलमान। आप इरशाद फरमाते हैं कि जब ये हदीस पाक मैंने देखी कि ईमान खौफ और उम्मीद की दरमियानी कैफियत का नाम है, तो आपने इरशाद फरमाया कि मैं तो ये समझता हूं, देखिए आप कैसा होता है कि उम्मीद भी है और खौफ भी है। आपने फरमाया कि अगर
ये ऐलान कर दिया जाए कि सारे के सारे लोग ये जहन्नम में जाएंगे, सिर्फ एक शख्स निकाल पाएगा, एक शख्स के अलावा बाकी तमाम लोग जहन्नम में चले जाएंगे, तो मैं अल्लाह से इतना उम्मीद हूं, मैं अल्लाह से इतनी उम्मीद रखता हूं कि मैं ये उम्मीद करूंगा कि शायद कोई मुसलमान नहीं है। ये उनकी उम्मीद का हाल है, ईमान का नाम ही है कि वो उम्मीद और खौफ के दरमियान है। फिर इरशाद फरमाया कि अगर ये ऐलान कर दिया जाए कि इस कायनात के सारे लोग, सुम्मत के सब लोग, ये सब जन्नत के अंदर जाएंगे और सिर्फ एक कोई शख्स होगा जहन्नम में डाल दिया जाए, अगर ये ऐलान कर दिया जाए तो मैं इस बात का खौफ रखता हूं, मुझे इस बात का डर होगा कि कहीं खुदा ना खास्ता वो एक जहन्नम में उम्र फारूक भी तो नहीं। यानी ईमान खौफ और उम्मीद के दरमियान का नाम है। हजरत उमर फारूक जो एक आइडियल मुसलमान भी है, एक आइडियल इंसान भी है, एक आइडियल हुक्मरान भी है, उनके उम्मीद का ये हाल था कि अगर 1000 लोगों में एक शख्स जन्नति हो तो अल्लाह की रहमतों से वो उम्मीद करते थे कि मैं जन्नति नहीं हूँ, और खौफ का ये हाल था अल्लाह के इंतकाम, अल्लाह के गजब और अल्लाह के अजाब से खौफ और खशियत का ये हाल था कि अगर सारे लोगों में सिर्फ एक शख्स जहन्नमी हो तो मुमकिन है कि उतनी उम्र ही तो नहीं है। तो ये आइडियल मुसलमान है कि ना बिल्कुल मायूस हो, न बिल्कुल अल्लाह की रहमत से मायूस हो और न अल्लाह के अजाब और अल्लाह के इंतकाम से बिल्कुल बेपरवाह हो जाए। जब इन दोनों चीजों को आप जमा करेंगे तो जो शख्सियत सामने आएगी उसी शख्सियत को आइडियल मुस्लिम कहा जाता है, वो एक मिसाली मुसलमान है। आपने देखा किसी को आप चाहे बाजार में जाइए खरीदो फरोख्त के मामला हो, चाहे घरेलू बैठक हो, आप आगे चलते चले जाइए तो उम्मीद और खौफ ये वो दो चीजें हैं कि ईमान इनके दरमियान हुआ करता है। मैंने कहा था कि पहली मिसाल हमने ईमान के सिलसिले में, पर जब इन दोनों के दरमियान आपके हो जाएगा कि उसको उम्मीद भी होगी और खौफ भी होगा अल्लाह का, तो फिर वो आइडियल मुस्लिम पैदा करने का हकदार होगा। तो ये मिसाल तो एक ही ईमान के बारे में। अब देखिए अकीदा और भरोसा किसे कहते हैं, एक आइडियल मुस्लिम कैसा होता है। हजरत अबू उबैदा बिन दर्रा, सॉरी अब्दुल्लाह बिन रवाह रज़ियल्लाहु तआला सहाबी रसूल और नाम खाने रसूल है, यानी आप अक्सर नाम हजरत हसन बिन साबित का नाम सुनते रहते हैं कि अल्लाह के रसूल के मज़ाक़ा है, लेकिन अक्सर बैठे हुए मुझे कर रहा हूँ सामने बोलने की, ये तो अरबी का मसला है अपने दर का, लेकिन अल्लाह के रसूल की बारगाह में जो लोग सना खान मुस्तफ़ा कहलाते हैं और जिनको ये शरफ हासिल है कि अल्लाह के रसूल के रूबरू बैठकर उन्होंने आपकी शान में कसाइद पढ़े हैं, नाते सुनाई हैं, उनमें तो बहुत लोग हैं, तीन लोग बहुत मशहूर हैं, जिसमें से पहला नाम हज़रत साबित का है, दूसरा नाम हज़रत काब का है और तीसरा नाम हज़रत अब्दुल्लाह बिन रवाह का है। और भी हज़रत अब्दुल्लाह बिन रवाह अल्लाह रसूल और बहुत बड़े सहाबी जंग मुता के मौके पर जो उर्दू के करीब एक जंग हुई थी उन्होंने भेजा कि जाओ, और वो अजीब गरीब जंग थी कि हुजूर ने जंग के अंदर सिपे सालार की हैसियत से हजरत जैद बिन हारिसा को डंडा दिया और साथ ये भी फरमा दिया, और ये पहली बार फरमाया था इससे पहले आपने जहां भी लश्कर भेजे कभी ये बात नहीं फरमाई, ये बात सिर्फ इसी लश्कर के बारे में फरमाई, आपने फरमाया कि जैद बिन हारिसा इस लश्कर के सिपे सालार है और अगर वह इस मार्के में शहीद हो जाए तो फिर झंडा जाफर तैयार के हाथ में दे दिया जाए। ये बात इससे पहले कभी नहीं फरमाई थी, जब भी किसी को बनाया और लश्कर भेज दिया क्या पहली बात फरमाया, और फिर फरमाया कि अगर जाफर तैयार भी शहीद हो जाए तो फिर झंडा अब्दुल्लाह बिन रवाहा के हाथ में दे दिया जाए, और फिर फरमाया कि अगर अब्दुल्लाह बिन रवाहा भी शहीद हो जाए तो फिर मुसलमान जिसको भी चाहे अपना कायद और रहनुमा तस्लीम कर ले, चुन ले, मुंतखब कर ले। जब ये बात फरमाई और ये बात आम हुई, बड़े मजे की बात मुझे भी याद आ गई, हालांकि आपका कोई ताल्लुक नहीं है, मैं अर्ज करता हूँ बीच में, आज बात होती है हुजूर के इल्म की, ये बात अकीदे से मुताल्लिक है, दरमियान में याद आ गई, आज बहस हो रही है हुजूर के इल्म के ऊपर, ये हमारी बदनसीबी है कि आज हमारा मौलवी अपना एंट्री टेप लेकर हुजूर के इल्म को नापता है।
हकीकत यह है कि जब हुजूर ने यह फरमाया तो एक मुसलमान ने नहीं बल्कि यहूदी ने यह बात कही, हजरत इब्न रवाहा को बुलाया और कहा कि भी तुमने गौर किया कि जो लश्कर इससे पहले भेजे गए वो कैसे भेज दिए जाया करते थे, लेकिन आज जो लश्कर भेजा जा रहा है तुम्हारे रसूल ने यह क्यों फरमाया कि अगर जैद शहीद हो जाए तो ये जाफर तैयार हो जाए, ये हो जाए ये शहीद हो तो ये कर ले। उसने कहा कि इसका मतलब ये है कि तुम शहीद होने वाले हो, और अगर ये ना होता तो हुजूर कभी भी ना फरमाते। यानी इससे ये बात निकल कर सामने आई कि आप उस जमाने के यहूदी भी अगर के जबान से हुजूर को रसूल मानने को तैयार नहीं थे मगर दिल में यही मानते थे कि वो अल्लाह के रसूल हैं और ऐसे रसूल हैं कि जो जंग अभी वकू पजीर नहीं हुई है वो यहीं से बैठे बैठे आने वाले कल में होने वाली जंग में क्या होने वाला है वो बयान कर रहा है। अफसोस की बात है कि आज का मुसलमान इस बात में झगड़ा कर रहा है कि उनको कितना पता और कितना पता नहीं। अरे मैं तो ये कहता हूँ कि इन नाम निहाद मुसलमानों से तो वो यहूदी अच्छे थे जो कम से कम ये तो मानते थे कि वो रसूल, उसने अगर ये फरमा दिया कि जैद शहीद हो जाए तो जाफर तैयार कायम होंगे, वो शहीद हो जाए तो इब्न रवाहा कायम होंगे, और उसने समझ लिया कि ये उस रसूल की जुबान से लिखने हुए अल्फाज हैं कि जिनके बारे में अल्लाह ने फरमाया हुमायन के तौर पर हवा कि ये अपनी ख्वाहिश नफ्स से कुछ नहीं कहते कि तो वही फरमाते हैं जो इनका रब इनको वही फरमाते। एक लम्हे को हजरत इब्न रवाहा के दिल में ख्याल पैदा होकर बात तो सही है, ऐसा लगता है कि इस जिहाद में शहीद होना है, मैं मारा जाऊंगा ऐसा लगता है, मैं लौट के नहीं आऊंगा। आपकी दो या तीन बीवियां थी, उनको देखा आपने, सोचा इनका क्या होगा मेरे मरने के बाद, बच्चों को देखा फिर ख्याल आया चकाने लगा ना चाह कि इन बच्चों को क्या होगा जो गुलाम और नौकर और फातिम थे बागियां थी उनके बारे में ख्याल आया कहते हैं कि इनके गुलाम मैंने खरीदे हैं मेरी मिल्कियत है मेरे बाद इनका क्या होगा। अल्लाह ने उनको बाबा कहा फरमाया कि उनके बाद उनके खेत जमीनें थी उनका ख्याल आने लगा, फिर सारे ख्याल आए थोड़ा सा गुजरता हूँ, लेकिन चूंकि वो हमारे और आपकी तरह मुसलमान नहीं थे, वो एक आइडियल मुस्लिम थे, वो एक इंसानी मुसलमान थे, ये सारे बच्चों से दिल में आए उसको छोड़कर घोड़े में सवार हुए जिहाद के रवाना हुए। जब आगे बढ़े जंग से कुछ पहले फिर ये ख्याल आया कि यार मैं हुजूर ने फरमाया शहीद हो जाऊंगा, चलो अभी वापस चलता हूँ, वक्त है। सोचा कि इधर रवा दिल में सोचा हो अभी वक्त है, रसूल ने फरमा दिया है शहीद तो होना ही होना है, अभी वक्त है चलो भाग जाओ यहाँ से। जब कई बार ये ख्याल आया और कई बार वसवसा पैदा हुआ, देखिए आइडियल मुसलमान कैसा होता है, हजरत इब्न रवाहा ने अपने साथियों से कहा कि लोगों जब से मदीने से आया हूं वहां से लेकर तक बार बार बीवियों का ख्याल अल्लाह की राह में जिहाद करने से रोक रहा है, तुम गवाह रहो मैं अपनी सब बीवियों को तलाक देता हूं। और आपने फरमाया कि बार बार इन गुलामों का ख्याल मुझे अल्लाह की राह में जिहाद करने से रोक रहा है, आड़े आ रहा है, तुम गवाह हो इन तमाम गुलामों का आजाद करना। और फरमाया कि बार बार इस दुनिया की दौलत का और इस जमीन का इन खेतियों का और इन बागों का ख्याल दिल में वसवसे पैदा कर रहा है, तुम सब गवाह हो कि मैं अपनी सारी दौलत को अल्लाह की राह में खर्च करता हूं। आगे मुसलमान अपने रब के लिए ऐसा मुखलिस होता है, अपने रब के हुक्म की पैरवी करने में ऐसा इखलासमंद होता है। और चुनाचे आपने और जब जाहिर है कि जब बीवियां ही ना रही, जब वो गुलाम ही ना रहे, और जब जमीनें और माल दौलत ही नहीं थी, अब असर किस चीज का है, पूरे खलूस के साथ पूरी निगाहियत के साथ और जज्बे जिहाद के साथ और इस्लाम के परचम को बुलंद करने के ख्याल और अज़्म हौसले के साथ मैदान में गए, और वही हुआ जो होना था, वही हुआ जो उस कायनात के आइडियल इंसान की जबान से निकल चुका था।
चुनाचे वही हुआ कि सबसे पहले जब जंग शुरू हुई सबसे पहले हजरत ज़ैद बिन हारिसा शहीद हुए, झंडा उनके हाथ से गिरने ही वाला था कि फौरन दौड़ कर काफिर कलियाने पकड़ लिया, वो शहीद हो गए। शहीद हुए, झंडा गिरने ही वाला था, पर चंद इस्लाम कि फौरन दौड़ कर अपने रसूल की के फरमान के मुताबिक हजरत करबला ने पकड़ लिया, वो भी शहीद हुए। फिर आखिर वहां रसूल की जमान से निकल चुका है, यकीनी तौर पर मुझे वहां से वापसी मैसर आने वाली नहीं है। इसके बावजूद वो चूंकि आइडियल मुसलमान था, इसने अपनी मौत के यकीनी होने के बावजूद अपने रब की रजा के लिए, अपने रब के दीन की सरबलंदी के लिए और अपने रसूल की अजमत और इफ़त के परचम को बुलंद करने के लिए उस मौत को गले लगा लिया, लेकिन अल्लाह और उसके रसूल की राह से वो लड़ा नहीं गए, वापस नहीं आए। तो ये मिसाल मैंने आपको दी, एक मिसाल ईमान की, एक आइडियल मुसलमान अपने ईमान के मामले में ऐसा होता है और एक आइडियल मुसलमान अपने अमल और अपने इखलास के बारे में ऐसा होता है। और उसके बाद कि किसी ने पूछा कि रसूलुल्लाह ये बताएं कि अफजल आमाल क्या है, सबसे बेहतर अमल कौन सा जिसको मैं करूं। तो आपने इरशाद फरमाया कि सबसे अफजल अमल अल्लाह की नजर में ये अल्लाह की राह में जिहाद करना है, अपने खून से, अपने जिस्म से, अपनी जान देना है, सबसे अफजल अमल ये। तो उन साहबी ने पूछा या रसूलुल्लाह अगर कोई शख्स इसकी ताकत न रखता हो तो, अगर कोई शख्स जिहाद की ताकत और सलाहियत न रखता हो तो फिर उसके लिए कौन सा अमल अफजल है। तो आपने इरशाद फरमाया तो फिर उसके लिए सबसे बेहतर अमल ये है कि वो अल्लाह की राह में खैरात और सदका करे, अल्लाह के बंदों को ये खिदमत करे, पैसे के जरिए, माल के जरिए। फिर आपने पूछा कि या रसूलल्लाह अगर किसी के पास इतना माल भी ना हो जो अल्लाह की राह में खैरात कर सके, सदका कर सके और उस सदका के लिए वो आईडी मुस्लिम बन जाए, तो आपने फरमाया अगर ये भी ना हो तो फिर उसको ये करना चाहिए कि ज़ईफ़ों और कमज़ोरों का सहारा उठाए, उनकी मदद करें, अपने ताकत ही उसको जिस उसके जिस्म में अल्लाह ने, तो कम से कम वो ये तो कर सकता है कि अगर जिहाद नहीं कर सकता, अल्लाह के नाम में माल खर्च नहीं कर सकता, तो जो अल्लाह ने उसको हाथ पैर दिए हैं उनके जरिए से वो कमजोरों और मोहताजों का सामान उठाते। अगर कोई ये भी ना कर सके तो, अगर किसी के भाई जिसमें जितनी ताकत ना हो, ऐसे मौके ना आते हो, अगर वो ये भी ना कर सके तो फिर वो आईडी मुस्लिम कैसे बनेगा। तो आपने इरशाद फरमाया कि अगर वो ये भी ना कर सके तो अगर वो इतना ही कर ले कि अगर किसी शख्स को फायदा नहीं पहुंचा सकता तो कम से कम किसी को नुकसान ना पहुंचे, कम से कम अपनी जबान से, अपने अमल से, अपने हाथ से, अपने किरदार से, अपने किसी भी कौल व अमल से अगर किसी को फायदा नहीं पहुंचा सकता तो कम से कम वो इतना तो कर सकता है कि वो किसी को नुकसान ना पहुंचे। और ये ईमान का सबसे आखिरी हिस्सा है मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, अगर इसी को इख्तियार कर लिया जाए जिसको ईमान के सबसे निचला दर्जा कहा गया है, मैं यकीन से कहता हूं कि अगर आज सिर्फ इसी बात को इख्तियार कर लिया जाए, इस ईमान के सबसे कमजोर पहलू पर भी अगर आज हम अमल कर लें, तो यकीन जानिए कि आज भी हमारी सोसाइटी एक आइडियल सोसाइटी बन सकती है, एक मिसाली माहौल डेवलप हो सकता है। तो कम से कम इंसान को इतना तो करना ही चाहिए कि अगर किसी को फायदा नहीं पहुंचा सकता तो कम से कम अपने किसी और मोहम्मद से किसी को नुकसान न पहुंचाए। अब मैं अपनी गुफ्तगू के बिल्कुल आखिरी हिस्से की तरफ आ रहा हूं कि खुद ने इरशाद फरमाया कि अगर कोई शख्स मुझे छह चीजों की जमानत दे, मुझे छह चीजों की जमानत दे कि मैं इसकी पाबंदी करूंगा, आपको जमानत देता हूं, तो फिर मैं उसको जन्नत की जमानत दूंगा, उसको जन्नत की जमानत दूंगा, जन्नत की जमानत देता हूं।
इन बातों से लीजिए ज्यादा एतराज कर रही हूँ। जब हुजूर ने फरमाया कि अगर कोई शख्स मुझे इन छह चीजों की जमानत दे, इन छह चीजों की पाबंदी करेगा, तो जाहिर है कि जमानत आदमी किस सूरत में देता है। किसी भी चीज की जमानत उसी सूरत में दी जा सकती है कि जिस चीज की जमानत दी जा रही है वो आपके इख्तियार और कुदरत में है। अगर मैं आपको ये जमानत दे दूं, अगर मैं आपको ये जमानत दे दूं कि आपको मैं आप सब लोगों को यहाँ से बाइए बनाइए ले जाऊंगा, तो ये तो एक अजीब सी बात है ना। मैं इतना बड़ा बागानी नहीं हूँ कि प्लेन में बैठा के सबको ले जाऊंगा यहाँ से। तो किसी भी चीज की जमानत उस वक्त दी जा सकती है कि जिस चीज की जमानत दी जा रही है, ये जमानत ली जा रही है, वो चीज जमानत देने वाले के इख्तियार और कुदरत के अंदर हो। और अगर इख्तियार और कुदरत के अंदर ना हो तो फिर जमानत देने कोई मतलब नहीं होता। जब हुजूर ने फरमाया कि जो शख्स मुझे छह चीजों की जमानत दे, और वो छह चीजें ऐसी ही हैं कि जो इंसान की कुदरत इख्तियार में है, अगर वो छह चीजें किसी इंसान के कुदरत इख्तियार में ना होती तो फिर कोई मतलब नहीं जमानत। मैं जमानत देता हूँ मेरा सोलह, चूंकि ये चीजें मेरे कुदरत इख्तियार में है। जब ये बात समझ में आ गई तो इसको इस तरह समझिए कि जब आपने ये कहा दिया रसूलुल्लाह, चूंकि ये चीजें मेरे कुदरत और इख्तियार में है इसलिए मैं आपको जमानत देता हूँ, तो हुजूर ने जवाब में इरशाद फरमाया कि अगर कोई मुसलमान मुझे छह चीजों की जमानत दे तो मैं उसको जन्नत की जमानत देता हूँ। मतलब ये हुआ कि इन छह चीजों की जमानत हमने इसलिए दी चूंकि ये हमारे कुदरत और इख्तियार में थी, अगर कुदरत और इख्तियार में न होती तो हम जमानत नहीं दे सकते थे। बात समझ में ये आई कि चूंकि जन्नत अगर हुजूर की कुदरत और इख्तियार में न होती और अगर हुजूर को अल्लाह ने जन्नत के मालिक मुख्तार न बना दिया होता तो उसकी जमानत का भी मतलब ही नहीं हो सकता। अगर हुजूर ने उन छह चीजों पर अमल करने वाले को जन्नत की जमानत दी है, इसका मतलब ही ये हुआ कि चूंकि ये छह चीजें तुम्हारे कुदरत और इख्तियार में है, इनकी जमानत तुम दो, और जब तुम ये छह काम कर लोगे तो मैं चूंकि जन्नत मेरे को कब्जा इख्तियार में है, कुदरत इख्तियार में दी गई है, उसकी जमानत मैं तुम्हें देता हूँ। बल्कि आखिरत में हुजूर अपनी जमानत को पूरा करते हुए आपके लिए जन्नत में घर और जन्नत में दर्जा और जन्नत में मकान के अता फरमाएं। मुझे चीजें क्या है वो आपके सामने आप देखें कि सबसे पहली चीज ये कि मुझे ये जमानत दो कि हम झूठ नहीं बोलेंगे। हमने क्या फरमाया उन छह चीजों में सबसे पहली चीज ये सर कि तुम मुझे ये जमानत दो, इस बात को मुझसे अहद कर दो या रसूलुल्लाह हम झूठ नहीं बोलेंगे। पहली चीज ये ठीक है सर जमानत दी। दूसरी चीज ये कि हम वादा खिलाफी नहीं करेंगे, अगर हम किसी से कोई वादा करेंगे उसको पूरा करेंगे। उसको मेरे साथ फरमाया था कि कि हकीकी मुस्लिम वो है और आइडियल मुस्लिम वो है कि जब कोई वादा करे तो उस वादे को पूरा भी करे। तो दूसरी बात ये कि तुम मुझे इस बात की जमानत दो कि तुम वादा करोगे उसको पूरा करोगे, वादा खिलाफी नहीं करोगे। तीसरी बात ये कि इस बात की जमानत दो कि तुम जो माहदे करोगे उसको पूरा करोगे, उसको नहीं तोड़ोगे। और जो बाकी की तीन चीजें हैं इनमें बड़ी गहराई है और बड़ी वसत और बड़ी हिम्मत पोशीदा है। आपने फरमाया कि चौथी चीज ये कि तुम मुझे इस बात की जमानत दो कि तुम अपनी आंखों की हिफाजत करोगे, अपनी आंखों की हिफाजत करोगे। फरमाया कि ऐ ईमान वालों अपनी निगाहों को नीचे रखा करो, और ऐ ईमान वाली औरतों तुम भी अपनी निगाहों को नीचे रखा करो, निगाहों की हिफाजत। अभी तो फिर एक लंबी लंबा रास्ता चला जाएगा कि निगाहों की हिफाजत किन किन चीजों से होती है। इसे एक मोटी बात ही समझ लीजिए तफसील में ना जाए है कि अल्लाह तबारक तआला ने हमें और आपको जो आंख जैसी अजीब नेमत दी उसका तकाजा ये है, और कोई शख्स यहां ये दावा नहीं कर सकता कि मैंने पैदा होने से पहले ये एप्लीकेशन दी कि मुझे अल्लाह आंखें दे दे, कोई कह सकता है? मैं उसका फर्ज है, उसका एहसान है।
अब उसने आंखें अता फरमाई बगैर मांगे हुए बगैर एहसान जताए हुए, और आंखों के साथ साथ उसने कुछ चीजें ये बताई कि भाई इन आंखों का इस्तेमाल इन इन चीजों में किया जाएगा और इन इन चीजों से आंखों को बचाया जाएगा। उसकी पूरी फहरिस्त कुरान करीम के अंदर और हुज़ूर की हदीस तैयबा के अंदर मौजूद है। हर वो चीज जो इंसान को बेहयाई, बेशर्मी, शैतान के रास्ते ख्वाहिश और नफसानी ख्वाहिशात के रास्ते पे ले जाए, हर उस चीज को, वो चाहे चीज जिंदा हो, वो चाहे चीज तस्वीर की शक्ल में हो, वो चाहे चीज वो किसी भी शक्ल में हो, उसकी तरफ आंख उठाना ये अल्लाह के एहसान की एहसान फरामोशी, उसके इनाम की नाकदरी है। अल्लाह ने आपको इनाम दिया है, आपको आंखें दी है, और उस इनाम की नाकदरी है कि उसको ऐसी चीजों में और ऐसी जगहों में इस्तेमाल किया जाए कि जो अल्लाह की पसंद की भी चीजें नहीं और अल्लाह के रास्ते की चीजें नहीं है, बल्कि वो रास्ते वो चीजें अल्लाह के दुश्मनों के रास्ते हैं। तो निगाहों की हिफाजत की जाए हर किस्म की गैर शरी चीजों से, हर किस्म की बेहयाई, फहाशी और बदकारी वाली चीजों से, और हर उस चीज से जो इंसान के दिल के अंदर अल्लाह की के खौफ को कम करके शैतान और ख्वाहिश नफसानी की पैदी की कोशिश पैदा करती है। तो फरमाया कि चौथी चीज ये है कि इंसान तुम मुझे जमानत दो कि मैं अपनी आंखों की हिफाजत करूं। फिर फरमाया पांचवी चीज ये कि मुझे इस बात की जमानत दो कि हम अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने जिस तरीके के जरिए आपके लिए हलाल करार दिया है कि आप निकाह करें, मेहर अदा करें, और उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने आपके लिए इस बात को हलाल किया है, उसके अलावा किसी हराम तरीके से हम निकाह नहीं करेंगे, तो मुझे जमानत दो कि शर्मगाह की हिफाजत करूँ। फिर फरमाया और छठी चीज के कि तो मुझे जमानत दो कि हर वो गुनाह जो हाथ से किया जाए, हाथ के गुनाहों से मैं जमानत देता हूं कि हाथ के गुनाहों से बचूंगा। अब हाथ की गुनाह जो है वो सिर्फ यही नहीं है, हाथ का गुनाह कि आप हाथ से किसी के छुरी घूमते हो कत्ल कर दे, सिर्फ यही नहीं है हाथ का गुनाह कि आप आजादा उससे कोई शराब या कोई गंदी चीज ले लें। हाथ का गुनाह ये भी है कि अगर कोई शख्स किसी गलत जगह जा रहा हो और आपसे रास्ता पूछे और आप इस हाथ के जरिए उस गलत जगह की तरफ इशारा कर दें, ये भी हाथ का गुनाह है। और फरमाए कि मुझे हाथ की गुनाह से बचने की जमानत दो, और जो शख्स मुझे छह चीजों से हिफाजत और बचने की जमानत देगा, मोहम्मद रसूलुल्लाह इस बात की जमानत देता है कि मैं उसको कल कयामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से जन्नत दिलाऊंगा। तो ये वो छह चीजें हैं कि अगर वाकई आज ये अहद करके उठा जाए कि या रसूलुल्लाह आपके फरमान के मुताबिक हम कोशिश करेंगे, हम हस्ब तौफीक कोशिश करेंगे कि जहां तक हो सके इन छह चीजों से हिफाजत की जाए, इन छह चीजों की जमानत दी जाए, और इंशाअल्लाह तबारक व तआला जब इंसान इन छह चीजों की हिफाजत करेगा तो उसके बाद उसका जो किरदार सामने आएगा, जो शख्सियत सामने आएगी, उसी किरदार और उसी शख्सियत को आईडी मुस्लिम कहा जाता है। सारी मुसलमान होता है जब रास्ते से गुजरे तो उसकी निगाहें नीचे होंगे। तो उन्होंने फरमाया कि लोगों रास्ते पर ना बैठा करो, रास्तों पर ना बैठा करो। साहब इसकी रसूलुल्लाह हमारे घर बहुत छोटे हैं, हमें गुफ्तगू करनी होती है, बातें करनी होती हैं, रास्ते पर बैठना हमारी मजबूरी है, हमारी जरूरत है। तो आपने फरमाया ठीक है, अगर रास्तों पर बैठना तुम्हारी जरूरत ही है तो फिर रास्ते को रास्ते का हक अदा करो, रास्ते को उसका हक दो, करीब को उसका हक दो। तो लोगों के रसूलुल्लाह ये तो हम जानते हैं कि एक मुसलमान का क्या हक है, बाप के क्या हक है, रिश्तेदारों के क्या हक है, बीवी के क्या हक है, लेकिन ये हम नहीं जानते कि रास्ते की हक हुआ करते हैं, करीब की भी हक हुआ करते हैं। तो आपने फरमाया कि हाँ रास्ते के तुम कुछ हक है, और अगर रास्ते पर बैठो तो हुकूक को अदा करो। फरमाया रास्ते का हक ये है कि जब वहां से बैठो और कोई नामहरम औरत गुजर रही हो तो निगाहें नीचे करो, ये रास्ते का हक है। और अगर ये नहीं कर सकते तो तुम्हें रास्ते पर बैठने का क्या हासिल है, अगर रास्ते पर बैठो तो रास्ते का हक अदा करो। आपने फरमाया ये भी रास्ते का हक है कि अगर कोई शख्स रास्ता भूल के भटक रहा हो उसको सही रास्ते का पता बता दो, ये रास्ते का हक है।
आपने फरमाया कि अगर तुम देखो कि कोई कमजोर बोझ उठा के ले जा रहा है और बोझ उठाने के मुकाबले नहीं है तो उसके बोझ उठाने में मदद कर लो, ये भी रास्ते का। तो अगर रास्ते पर बैठना जरूरी है तो फिर किस तरह बैठो कि रास्ते के हकूक को अदा करते चले जाओ। और यही वो चीजें हैं। फिर बात याद आ गई कि बात अक्सर ये होता है, इतराज़ किया जाता है बड़े इल्मी हलकों में, इस्लाम मालदारों का मजहब है। एक आमतौर पर इतराज़ होता है इल्मी हलकों में कि इस्लाम ये मालदारों का मजहब है और इसके अंदर अल्लाह से कुर्बत और अल्लाह से नज़दीकी हासिल करने के जो मौके, एक मालदार को है वो गरीब को नहीं। ज़कात देकर मालदार का करीब हो जाएगा, हज मालदार के लिए है, सदक़ात मालदार के लिए है। तो एक एक इतराज़ ये होता है कि इस्लाम ने मालदारों के लिए गरीबों के मुकाबले में ज़्यादा मौके रखे कि वो पैसे वाले की अदा करके एक आइडियल मुस्लिम बन जाए। हमें हकीकत ये है कि जब बात अभी ये रास्ते की हक की आ रही थी तो जब आप सुन चुके कि बात सिर्फ पैसे और दौलत को खर्च करके अल्लाह का कुर्ब हासिल करने की नहीं है, सिर्फ माल और दौलत खर्च करना यही सदका नहीं है। हुजूर ने इरशाद फरमाया कि अगर मालदार दौलत के जरिए सदका हासिल करते हैं तो गरीब भी मायूस ना हो। आपने फरमाया तबस्सुम का फी वजही अखी का सदका, ऐ मुसलमान अगर तू अपने मुसलमान भाई से मुलाकात करता है और मुलाकात करते वक्त तेरे चेहरे पर मुस्कुराहट होती है तो ये भी सदका। फरमाया इदखाल सुरूर फी कल्बि मुमिन सदका, कि अगर कोई शख्स किसी मोमिन के दिल में कोई फरहत कोई खुशी डाल दे, कोई ऐसी बात करे कि एक मोमिन का दिल खुश हो जाए तो ये भी सदका। आपने फरमाया कि रास्ते से तकलीफ की चीज का हटाना ये भी सदका। आपने फरमाया कि किसी भटकने वाले को सही रास्ते का पता बताना ये भी सदका। आपने फरमाया कि कलमाए खैर और अच्छी बात कहना, कलमाए मारूफ कहना ये भी सदका। तो बात सिर्फ मालदारों की नहीं, जितने मौके मालदारों के पास हैं उससे ज्यादा मौके गरीबों के पास हैं। कि अगर पैसे से ना सही तो अपनी जबान से सत्ता हासिल कर सकते हैं, अपने हाथ से सत्ता हासिल कर सकते हैं, अपने अमल से, अपनी गुफ्तगू से, अपनी मुस्कुराहट से, अपने कदम के चलने से, दरस के जिस्म के हर हर अज्व के जरिए हुजूर ने इरशाद फरमाया कि वो सत्ता हासिल कर सकता है। तो इन तमाम चीज़ें दोस्तों और बुजुर्गों सिर्फ इसलिए नहीं है कि किताबों के अंदर मौजूद हों, हम आए बयान करके चलते बने, इससे कुछ होने वाला नहीं है। इस सारी चीज़ें इसीलिए हैं कि इंसानों के अभी वो वक्त नहीं आया। कुरान ने इरशाद फरमाया कि अलम या इन लदीन आमनू अन तख्शा कुलूबहुम लिज़िक्रिल्लाह, कि अभी वो वक्त नहीं आया कि अहले ईमान के दिल अल्लाह के जिक्र के लिए पिघल जाए, अल्लाह के जिक्र की तरफ मुतवज्जे हो जाए, कि अभी वो वक्त नहीं आया। इस किताब में हम यही कहने गए परवरदिगार, हाँ वो वक्त आ गया जो जिंदगी गफलत में गुजरी, जो जिंदगी तुझसे दूरी में गुजरी, जो जिंदगी इस्लाम की तालीमात से दूरी में गुजरी, वो तो गुजर गई, लेकिन अभी मौका है। हम ऐ परवरदिगार इस सेमिनार के अंदर इस कुरान की तालीमात को सुनकर, तेरे रसूल की तालीमात को सुनकर आज ये अहद करके जाते हैं कि जो गुजर गई वो गुजर गई, लेकिन अब जो बाकी है हम कोशिश ये करेंगे कि अपनी बाकी की जिंदगी तेरे अहकाम, तेरे रसूल की सुन्नतें, तेरे किताब की तालीमात के मुताबिक गुजारें, और ताकि इस पर अमल करके इस दुनिया के अंदर हम भी एक आइडियल और एक इंसानी मुसलमान कहने के मुस्तहिक हो सकें। आमीन अल्लाहुम्म आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु व आखिरु दावाना अल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।